एक बत्तख तालाब के किनारे रहता था। बाकी जानवर उसका मजाक उड़ाते थे क्योंकि उसके पास कोई खास चीज नहीं थी। लेकिन बत्तख ने हार नहीं मानी। वो रोज मेहनत करता, अपने उड़ान कौशल और खाने की तलाश में सुधार करता। धीरे धीरे वो दूसरों से तेज और चालाक बन गया। एक दिन उसने तालाब के बाहर नए खेतों और झीलों में जाकर अपने लिए बहुत कुछ पाया। मेहनत और धैर्य से उसने अपनी जिंदगी बदल दी और एक दिन वो अमीर और सम्मानित बन गया। कठिनाई में भी मेहनत करने वाला कभी हारता नहीं।